अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, सब कैसे हैं? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। टुडे आई एम बैक विद अनदर वीडियो विद द रेमेडी जो कि बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। सर्दियों में गला ख़राब, गले में रेशे का जम जाना, चेस्ट इन्फेक्शन बहुत ही कॉमन चीज़ है जिससे बच्चे बड़े सब बीमार रहते हैं और एलोपैथिक मेडिसिन खा खा के थक चुके होते हैं। तो ये रेमेडी आपकी एलोपैथिक मेडिसिन को बिल्कुल ख़त्म कर देगी। बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव। आपने वीडियो स्किप नहीं करनी ताकि इसके जो भी यूज़ है, आपने इसको कैसे लेना, सब आपको पता चल जाए। तो जी चलते हैं हम अपनी रेसिपी की तरफ, अपनी रेमेडी की तरफ। जी इस रेमेडी के लिए हमें चाहिए अदरक का पानी, जो कि हम लोग यहाँ यूज़ कर रहे हैं 12 टेबल स्पून। ये आप ग्रेट करके भी निकाल सकते हैं, इसको कद्दूकश करके भी निकाल सकते हैं, इसको आप चॉप करके भी निकाल सकते हैं। अगर आप इसको कूट के निकालना चाह रहे हैं तो आप वैसे भी इसका पानी निकाल सकते हैं। ठीक है, या मैंने इसको भी घर में ही पानी निकाला। ये मैं ले रही हूँ 12 टेबल स्पून। साथ में चाहिए हल्दी। हल्दी हम यहाँ पे यूज़ करेंगे 1/2 टेबल स्पून। और हमें चाहिए काली मिर्च। काली मिर्च हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं 1 टेबल स्पून। और चाहिए हमें यहाँ पे शहद। थोड़ी सी बात इस शहद के बारे में कर लेते हैं। ये बिल्कुल खालिश शहद है, फार्मी शहद भी इसको कहा जा सकता है, और ये बहुत ज़्यादा मज़े का है शहद। अच्छा, इसकी खासियत ये है कि ये कभी भी फ्रिज में रखने से जमेगा नहीं। कुछ शहद होते हैं जो फ्रिज में रखने से दानेदार हो जाते हैं या उनमें हल्का सा पानी जाने से शहद ख़राब हो जाता है। वैसे भी शहद पानी जाने से ख़राब हो जाता है, लेकिन ये शहद बिल्कुल खालिश है। इसमें किसी किस्म की कोई मिलावट नहीं है, कुछ भी नहीं है। इसमें आपको डिफरेंट पैकेजिंग भी मिल जाती है। अगर किसी ने ये शहद बाय करना हो तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दे दूँगी, आप वहाँ जाके उनसे रब्ता कर सकते हैं। इसका रेट, इसकी पैकेजिंग में आपको जितना भी चाहिए आपको मिल जाएगा शहद। आप इसको बेफिक्र होकर यूज़ करें। इसमें कोई केमिकल्स, कोई इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है। शहद में तो वैसे ही शिफा होती है, और अगर हम इसको मेडिसिन बनाने के लिए यूज़ कर रहे हैं, टोटके में यूज़ कर रहे हैं, फिर तो सोने पे सुहागा है। इंशाल्लाह जितनी भी पुरानी खांसी होगी आपकी वो शहद से बिल्कुल ठीक हो जाएगी। सॉरी, इस टोटके से बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अच्छा जी, तो अब हम चलते हैं अपने टोटके की तरफ। हमने लिया था 12 टेबल स्पून यहाँ पे अदरक का पानी। मैं आपको एक और बात बता दूं, मेरी जो बाकी रेसिपीज़ हैं या जो भी मैंने अभी तक अपलोड की हैं रेसिपीज़, उनमें मैं मसाले जब डालती हूँ तो मैं टीस्पून यूज़ करती हूँ। ठीक है, मैंने बाकायदा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा होता है इंग्रेडिएंट्स में कि आप टीस्पून यूज़ करें मसाला डालने के लिए। मैं टेबल स्पून के हिसाब से मसाला नहीं डालती। ज़ाहिरी बात है वो बिल्कुल ही डबल हो जाएगा अगर आप टेबल स्पून के हिसाब से वही क्वांटिटी डालेंगे। तो ये याद रखा करें कि मैं जो डिस्क्रिप्शन में लिखे उसको केयरफुली पढ़ लिया करें। ठीक है, लेकिन आज मैंने जितनी भी चीज़ें यूज़ डाली हैं मैं टेबल स्पून के हिसाब से डालूंगी। यहाँ हमारे पास अदरक का पानी है 12 टेबल स्पून। इसमें हम लोग शहद ऐड करेंगे 12 टेबल स्पून ही। जितना हम इसमें शहद अदरक का पानी यूज़ कर रहे हैं उतना ही इसमें शहद ऐड करेंगे। अगर आपको इस शहद का सैंपल चाहिए होगा तो आपको वो भी मिल जाएगा। वो आपको 1/2 kg वाली बॉटल मिल जाएगी इसके सैंपल की। यहाँ पे जी हम इसमें 12 टेबल स्पून ही शहद ऐड करेंगे। अब इसको इतने अच्छे से मिक्स करें जितने अच्छे से आप इसको मिक्स कर सकते हैं। जितने अच्छे से आप एक अंडे को फेंटते हैं आपने उसी तरह इसको मिक्स करना है ताकि बिल्कुल यकजान हो जाए और पानी और शहद आपस में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। अच्छा जी, तो यहाँ पे हमारा जो शहद है वो बिल्कुल पानी के अंदर मिक्स हो गया, अदरक के पानी के अंदर। अब हम इसमें ऐड कर देंगे काली मिर्चों का पाउडर, कि मैंने 1 टेबल स्पून ली है। साथ इसमें 1/2 टेबल स्पून चली जाएगी हल्दी। ये इतना बेस्ट टोटका है कि आपको पूरी सर्दियाँ दोबारा इंशाल्लाह खांसी नहीं होगी अगर आप ये यूज़ करेंगे। और अगर आपको हो भी तो आपने यही यूज़ करना है, आपकी मेडिसिन से जान बिल्कुल छूट जाएगी। ठीक है,
और आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं, आप इसको इजीली 2-2.5 माह के लिए स्टोर कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने फौरी बनाना है तो आप इसको 1 चम्मच जितना भी बना सकते हैं। आपने जितना इसमें अदरक का पानी लिया है, मतलब अगर आप 1 टीस्पून अदरक का पानी ले रहे हैं 1 टेबल स्पून, तो आपने 1 टेबल स्पून ही इसमें शहद का ऐड करना है। और इसमें इतनी आपने बिल्कुल एक चुटकी काली मिर्च की ऐड करनी है और 1 चुटकी हल्दी की ऐड करनी है, और आपकी झटपट से मेडिसिन रेडी हो जाएगी। और आपने वो 1 से 2 चम्मच ले लेने हैं। इसको हर एज के लोग यूज़ कर सकते हैं, यहाँ तक कि इसको 1-2 साल के बच्चे भी ले सकते हैं और इसको बड़े भी यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी है खांसी के लिए, जिनको रेशा हो जाता है सर्दियों में उसके लिए, जिनको कोई भी चेस्ट इन्फेक्शन हो, चेस्ट में कोई प्रॉब्लम हो, ये बहुत ही ज़्यादा अफेक्टिव और ज़बरदस्त रेमेडी है। ठीक है, अभी हमारी रेडी है, हम इसको पैक कर लेंगे और आप भी इसको ट्राई करें और जाके बनाएं, अपनी जान छुड़वाएं खांसी से। ठीक है जी, तो यहाँ पे हमारी जो मेडिसिन है वो प्रॉपर रेडी है। अब आपने इसको जब लेना है ना, बस आपने इस चीज़ की एहतियात करनी है कि आपने इसके बाद कुछ भी नहीं खाना। ठीक है, आपने इसके बाद कुछ भी नहीं खाना। जब आपने रात सोने लगना है ना, उस टाइम आपने ले लेनी है और इसके बाद पानी भी नहीं पीना। और ये रेमेडी बहुत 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 ज़्यादा इफेक्टिव है। जिन लोगों को सुबह खांसी का प्रॉब्लम है ना, कि उनकी खांसी मेडिसिन से भी नहीं हटती, सिरप्स पी पी थक गए हैं, तो एक दफ़ा ये लाजमी ट्राई करें। इसका कलर आपको थोड़ा सा लगेगा ब्लैकिश सा, वो हल्दी डालने से हो गया। आपने उसकी बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी कि इसका कलर चेंज हो गया। बाकी दवाई होती है, दवाई समझ के इसको पीना भी है। इसके बाद आपने पानी बिल्कुल भी नहीं लेना, इसको जो मर्ज़ी यूज़ करें, इजी होके यूज़ करें और मुझे लाजमी बताएं कि आपको ये कैसी लगी है। ठीक है, और आपको इससे कितना फ़र्क पड़ा। ये 100% इफ़ेक्टिव रेमेडी है। अब हम कर लेंगे यहाँ पे अपनी मेडिसिन को पैक, क्योंकि फ़ौरी बनाना, खाना या किसी को देना बहुत मुश्किल हो जाता है। फ़ौरी अदरक को ग्रेट करो और उसका पानी निकालो, तो आप भी इसको एक दफ़ा बना लें, उसके बाद इसको किसी भी जार में डाल के रख दें। आपकी सर्दियाँ सुकून से गुजर जाएंगी और ये इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा देगी। एलोपैथिक से तो आपकी जान छुड़वा ही देगी। अगर किसी को ब्लैक पेपर से बहुत इशू हो तो आप इसको 1 रात बाउल में डाल के रखें, उसके बाद आप इसको स्टेन कर लें, तब भी कोई इशू नहीं है। ठीक है जी, तो उम्मीद है कि आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। ऐसे ही सपोर्ट करते रहें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो और रेमेडी कैसी लगी और इसने आपको कितना फ़ायदा दिया। जिनको ऐसे खांसी का प्रॉब्लम है उन तक वीडियो शेयर करें। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।